वह काला पंछी हर रोज शरीर के पिंजरे में कैद निकलने की आस करता है। मैं रोज कुंडी लगा देती हूँ। पिंजरे के बिल्कुल किनारे बैठकर बस उड़ने का हठ लगाता है। मैं रास्ता बंद कर देती हूँ। अपनी चोंच मारकर हर पल मुझसे खुल जाने का आग्रह करता है। मैं निकलने नहीं देती हूँ। जाने कब उसने अपने पंख बड़े कर लिए। पलक झपकते ही, अंगड़ाई लेते ही, चाय की चुस्की में, टीवी देखते हुए, चलते हुए, रोते हुए, बस एक ही तकाजा, मैंने उसका खाना बंद कर दिया। पता नहीं, शायद खून में ही कुछ अणु रह गए थे जिससे वह खुद को सींचता रहा। आंखों से, कान से, श्वास से बस बाहर निकलने का रट। जब काबू में ना रहता, कुछ घूंट पिलाकर सुला देती थी। वो पंछी हर रोज मेरे मन को जोर जोर से खड़काता है। मैं कुंडी नहीं खोलती तो खिड़की से ही झांकता है। खिड़की को बंद करती हूं, सांस लेती हूं अपने खाली कमरे में तो बाहर बिस्तर पर ही सोया मिलता है। आज पिंजरे को खोल आजाद कर दूंगी।